सितप्पा, तुम्हारे मेरे जैसा ही एक मामूली गैंगस्टर है वो। क्या बोला? मामूली गैंगस्टर? जो उसकी हिस्ट्री जानते हैं वो लोग आज जिंदा भी नहीं है। एके मतलब रेड ड्रैगन। अपने खुद के बनाए रूल्स को भी तोड़कर अगर वो बाहर निकला है तो समझ लो कि हम सब खत्म हैं।